नमस्कार, आप देख रहे हैं ग्लोबल इंडिया टीवी और मैं हूं आपके साथ प्रियांशु शर्मा। आइए रुख करते हैं आज की तमाम खबरों पर। बहराइच में जंगली हिंसक जानवरों का आतंक जारी। खेत की रखवाली कर रहे किसान को तेंदुए ने उतारा मौत के घाट। तेंदुए ने किसान के सिर को बुरी तरीके से चबाया। किसान की मौके पर ही मौत हुई। हादसे से परिवार में मातम पसरा है। घटना की सूचना पाकर मौके पर पहुंची पुलिस व वन विभाग की टीम मृतिहा के भैंसा गांव निवासी 60 वर्षीय किसान भिखारा। पुलिस ने मृतक के शव को पोस्टमार्टम के लिए भेजा है। बहराइच कोतवाली मुर्तिहा इलाके के भैंसा गांव का मामला।